हेलो दोस्तों, देखिए ये मेरी छोटी सी बगिया और बहुत अच्छे फ्लावर्स लग रहे हैं। मैंने बस आपको एक अपडेट देने के लिए फ़ोन किया है, दिखाया है, वीडियो बनाया है। और ये देखिए कितने अच्छे से मैं स्पीड में दिखा रही हूँ। और मतलब इतने सुंदर, अब की बार मुझे इतने अच्छे विंटर के प्लांट्स मिले हैं। भले मुझे उनका नाम नहीं पता है, पर बहुत सुंदर सुंदर फ्लावर्स हो रहे हैं। मतलब मैं बता नहीं सकती आपको। अगली बार मैं इनको कैसे लगाया है, कब लेके आई हूँ, इनका सारा अपडेट आपको अच्छे से दूंगी। टाइमिंग बताऊंगी कब लगाया है। थैंक यू।